ये हमारा गाड़ी जा रहा है, देख पूरा हाईवे पे लगा हुआ है गाड़ी। अभी हाईवे से निकलने वाला है। ये देखो, ये सारी गाड़ी इधर से है। अभी गाड़ी साइड पे ट्रैफिक लग गया है। अभी गाड़ी का दो तीन ट्रैफिक लग गया है बच्चे। अभी सब गाड़ी को सारा और भी है। हम सब अगले वीडियो में दिखाएंगे आप लोगों को। आज के लिए इतना ही। हाँ।